की बात कर लेते हैं, जहां पुलिस गर्दी एक मरतबा फिर शुरू हो गई। हजरत उमर फारूक रजी अल्लाह तआला अन्हु के यौम शहादत के कवरेज करने वाले आज न्यूज के कैमरा ऐसा पहली बार नहीं कि किसी कैमरामैन को पुलिस की जानिब से तशद्दुद का निशाना बनाया गया हो। तारीख आज एक बार फिर दोहराई गई और आज न्यूज के कैमरामैन उमैर शाह पुलिस वाले के तशद्दुद का निशाना बने। शहर कायद में पुलिस गर्दी एक मरतबा फिर शुरू। गुरु मंदिर पर आज न्यूज के कैमरामैन उमैर शाह हजरत उमर फारूक रजी अल्लाह ताला अन्हु के यौम शहादत के हवाले से रैली की कवरेज कर रहे थे। इसी दौरान पुलिस एहलकारों ने उन्हें तशद्दुद का निशाना बनाया। उमैर शाह को फौरी तौर पर तिब्बी इमदाद के लिए अस्पताल मुंतकिल कर दिया गया, जिसके बाद मुल्क भर की सहाफती तंजीमों जिनमें PFUJ के सदर इदरीस बख्तियार, जनरल सेक्रेटरी अमीन यूसुफ, कराची यूनियन ऑफ जर्नलिस्ट के जनरल सेक्रेटरी रिजवान भट्टी, कराची प्रेस क्लब के जनरल सेक्रेटरी आमिर लतीफ और मुल्क के दीगर शहरों की सहाफती तंजीमों ने भी वाकई की शदीद मजम्मत करते हुए कहा कि उमैर शाह पर हमला आजादी सहाफत पर हमला है। उन्होंने जिम्मेदारों के खिलाफ सख्त कार्रवाई का मुतालबा किया है। नाज़रीन, MQM की राब्ता कमेटी ने आज न्यूज के कैमरामैन उमैर शाह पर पुलिस तशद्दुद की मजम्मत करते हुए वाक़े को आजादी सहाफत पर खुला हमला करार दिया है। राब्ता कमेटी के बयान में कहा गया है कि उमैर शाह पर तशद्दुद का वाक़या आजादी सहाफत पर खुला हमला है। पुलिस अफसरान की मौजूदगी में एहलकार ने उमैर शाह को तशद्दुद का निशाना बनाया। इस वाक़े को देखकर कोई भी बाशऊर शख्स पुलिस अफसर को बरी जिम्मा करार नहीं दे सकता। राब्ता कमेटी ने उमैर शाह से दिली हमदर्दी का इजहार करते हुए उनकी जल्द सेहत याबी की दुआ भी की है। राब्ता कमेटी ने वजीर आजम नवाज शरीफ, वजीर दाखिला, गवर्नर सिंध, वजीर आला सिंध से मुतालबा किया है कि आज न्यूज के कैमरामैन उमैर शाह को तशद्दुद का निशाना बनाने वाले पुलिस एहलकार को फिलफौर गिरफ्तार करके करार वाक़ई सजा दी जाए। नाज़रीन, आपने रिपोर्ट देखी और जैसा कि आजादी सहाफत पर माजी में भी हमला किया गया और आज न्यूज के रिपोर्टर और